हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूँ आप और आपकी फैमिली अच्छी होगी और स्वस्थ होगी। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और वीडियोस को लाइक एंड शेयर करिए। दोस्तों, जैसा कि ये सर्दी खांसी का मौसम चल रहा है, बारिश हो रही है, तो भीग जाते हैं, खांसी होती है और कभी कभी कफ आने लगता है और कफ के साथ खून आने लगता है। और आपने हर तरह की मेडिसिन अगर यूज़ की है तो उसके बाद मैं आपको एक एडवाइस देना चाहूँगा। दोस्तों, ये आता है वैद्यनाथ का कासा अमृत। जी हाँ, ये एक आयुर्वेदिक कफ सिरप है। इसमें कोई अल्कोहल भी नहीं है। और इसे जैसे कि आपको डी कोल्ड की आती थी कफ सिरप, उससे नींद आती थी पी के और लोग उसको नशे में यूज़ कर लेंगे, उस तरह का भी नहीं है। एक एकदम आयुर्वेदिक है, आपके हेल्थ के लिए बेनिफिशियल है। क्योंकि मुझे बहुत खांसी हो रही थी और कभी कभी सूखी खांसी भी होती है और खून भी आता था मुझे। तो जब आपके बलगम में खून आने लगता है तो लोग घबरा जाते, तो घबराइए मत। प्लीज़ आप इसको एक हफ्ते इसको यूज़ करिए। इसको आपको क्या करना है कि सुबह और शाम को थोड़े से गुनगुने पानी में, थोड़े से कटोरे में थोड़ा सा गुनगुना पानी लीजिए, उसमें 2 ढक्कन का अमृत मिलाइए और फिर उसको मॉर्निंग में पीजिए। और ऐसे ही इवनिंग में, शाम को यानी रात को आप सोते वक्त पी सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपको एक ही हफ्ते के अंदर, मैं गारंटी देता हूँ आपको, एक ही हफ्ते के अंदर आपको रिलीफ मिलेगा। और ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मुझे इससे खुद बेनिफिट मिला है और मैं वही चीज़ शेयर करता हूँ जो मैंने खुद यूज़ की होती है। तो ये देखिए, मैं हल्का सा पानी गुनगुना कर देता हूँ और ये देखिए कटोरी में थोड़ा सा पानी लेना है और देखिए इतना ज़्यादा भी नहीं लेना है, ना कम लेना है। अब इसमें मैं 2 ढक्कन का अमृत का मिलाऊंगा। एक ढक्कन डाल दिया और ये दूसरा ढक्कन। अब इसको हल्के से देखिए इस तरह से हिला लीजिए ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। आप लोग चाहें तो इसको कटोरी से ऐसे भी पी सकते हैं या ग्लास या कप में डाल के पी सकते हैं।